मैं आज तो अपने गड्ढे को पूरा पानी से भर दूंगा। गड्ढा भरने के बाद घसीटा क्या समोसा खाने जाऊंगा। और गुंजन भैया तुम पानी भर लेना अपना, मैं तुम्हें पानी नहीं दूंगा। अच्छा मोटू पानी नहीं देगा, आइडिया। अब तो मोटू को आसानी से उल्लू बना दूंगा। अरे इतना खाली कैसे हो गया? अब तो भर गया है। आज तो मोटू को उल्लू बनाने में बड़ा मजा आएगा। अरे ये तो फिर से कम हो गया। अच्छा ये गुंजन भैया का काम है, अभी बताता हूँ। क्या अब मजा आया?